السلام علیکم اسٹوڈینٹس، میں ہوں ادیب الرحمن اور آپ دیکھ رہے ہیں کوئٹا ٹی وی۔ اسٹوڈینٹس، ایمن میٹابولزم کے لیکچرز کو ہم ڈسکس کر رہے تھے۔ ایمن میٹابولزم میں ہم 10 لیکچرز ڈسکس کر چکے ہیں اور آج ہم سٹارٹ کرتے ہیں ایمن میٹابولزم میں پارٹ 11 کو، یعنی لیکچر 11، اور اس میں ڈسکس کریں گے کریب سائیکل کو یا ٹرائی کاربوکزیلک ایسڈ سائیکل کو۔ اسٹوڈینٹ، لاسٹ لیکچر آپ کو یاد ہوگا ہم نے جو اسٹرکچر بنایا تھا مائٹوکونڈریا کا، اور اس اسٹرکچر میں اسٹوڈینٹس یہ جو ہم نے ڈسکس کی تھی بیٹا آکسیڈیشن کی، یہ دیکھیں جی بیٹا آکسیڈیشن کی جو بات ہم نے کی تھی، اس بیٹا آکسیڈیشن کی بات کرنے کے بعد ہم نے کہا تھا کہ بیٹا آکسیڈیشن کے بعد جب یہ ایسیٹائل کو انزائمز اے بنیں گے تو یہ یا تو کریب سائیکل میں انٹر ہوں گے یا پھر یہ کیٹون باڈیز بنا رہے ہوں گے، ٹھیک ہے؟ تو آج ہم ڈسکس کریں گے اس میں کیٹون باڈیز کو، ہم لاسٹ لیکچر میں ڈسکس کر چکے، تو آج ہم ڈسکس کریں گے ایسیٹائل کو انزائم اے کریب سائیکل میں کیسے انٹر ہوگا۔ اب اسٹوڈنٹ یہ بھی ذہن میں رکھنا کہ کریب سائیکل کے اندر ایسیٹائل کو انزائم اے تین طریقوں سے آ سکتے ہیں، یہاں بیٹا آکسیڈیشن سے آیا ہے، گلائکولائسس سے بھی ایسیٹائل کو انزائم اے کریب سائیکل میں جا سکتے ہیں، اور پروٹین میٹابولزم میں ڈی امائنیشن سے بھی ایسیٹائل کو انزائم اے بن کر کریب سائیکل میں جا سکتا ہے۔ تو یہ تین طریقے سے کریب سائیکل میں ایسیٹائل کو انزائم اے انٹر ہو سکتے ہیں۔ تو چلیے آج سٹارٹ کرتے ہیں اپنا لیکچر۔ تو آج کا ہمارا لیکچر ہے کریب سائیکل کا، اسے ہم سٹرک ایسڈ سائیکل بھی کہتے ہیں، ٹرائی کاربوکزیلک ایسڈ سائیکل بھی کہتے ہیں، یعنی ٹی سی اے سائیکل، ٹرائی کاربوکزیلک ایسڈ سائیکل، اور اس سائیکل کو ہینس کریب نے بنایا تھا، اس لیے اس کے نام پر ہم اسے کہتے ہیں کریب سائیکل۔ اب کچھ چیزیں اسٹوڈنٹس میں نے پہلے سے لکھ لی ہے تاکہ ٹائم بچ جائے۔ سٹرک ایسڈ سائیکل انوالوڈ وین، سٹرک ایسڈ سائیکل اس وقت ہوتا ہے جب پروٹینز ڈی امائنیشن سے گزر کر ایسیٹائل کو انزائم اے بنا دے، یا لپڈز بیٹا آکسیڈیشن سے گزر کر ایسیٹائل کو انزائم اے بنا دیں، یا کاربوہائیڈریٹ گلائکولائسس سے گزر کر ایسیٹائل کو انزائم اے بنا دیں۔ تو ایسیٹائل کو انزائم ہے ایروبک کنڈیشنز میں انٹر ہوگا کریب سائیکل میں۔ اب یہ بھی آپ یاد رکھنا کہ گلائکولائسس یہ آکسیجن کی موجودگی میں بھی ہوتا تھا اور آکسیجن کی غیر موجودگی میں بھی ہو سکتا تھا، لیکن کریب سائیکل صرف ایروبک کنڈیشنز میں ہو سکتا ہے، اور کریب سائیکل ایٹ دی اینڈ میں اے ٹی پیز پرووائڈ کرے گا۔ وہ اے ٹی پیز صرف اے ٹی پی کی شکل میں نہیں ہوں گے، این اے ڈی ایچ پلس ایچ پلس کی شکل میں بھی ہو سکتے ہیں، ایف اے ڈی ایچ ٹو کی شکل میں بھی ہو سکتے ہیں، اور اے ٹی پی کی شکل میں بھی ہو سکتے ہیں۔ اب ہم آتے ہیں اس اسٹرکچر کی طرف۔ یہ میٹوکونڈیا کا اسٹرکچر ہے، یہ سائٹوسول ہے یعنی سائٹوپلازم ہے، یہ میٹرکس ہے میٹوکونڈیا کا اندر کا حصہ، یہ میٹوکونڈیا کا آؤٹر میمبرین ہے، اور یہ میٹوکونڈیا کا انر میمبرین ہے جو اندر کی طرف موڑا ہوا ہے۔ اب ہم اسٹارٹ کرتے ہیں باقاعدہ طور پر اپنے لیکچر کو۔ تو سب سے پہلے اسٹوڈینٹس ہم آتے ہیں میٹوکونڈیا کے باہر کی طرف، ٹھیک ہے؟ جب ہماری باڈی کے اندر سیلولر ریسپائریشن ہوگا، جب ہماری باڈی میں کیا ہوگا، سیلولر ریسپائریشن، یعنی جب سیل سانس لیں گے، ریسپائریشن کریں گے، اس دوران کیا ہوگا کہ ہماری باڈی کی سیلز ہم گلوکوز کا ایگزامپل لے رہے ہیں، ٹھیک ہے، کریب سائیکل کو ڈسکس کرنے کے لیے ہم گلوکوز کا ایگزامپل لے رہے ہیں۔ تو گلوکوز جب ہم سانس لیں گے، آکسیجن، اس آکسیجن کی مدد سے گلوکوز ٹوٹ جائے گا اور نتیجے میں کاربن ڈائی آکسائڈ پروڈیوس کر دے گا اور واٹر مالیکیول پروڈیوس کر دے گا، اور اس کے ساتھ ہمیں انرجی دے گا، ٹھیک۔ اب یہ ذہن میں رکھنا اسٹوڈینٹس کہ ایک گلوکوز کا مالیکیول کتنے کاربن ڈائی آکسائڈ بنا رہا ہے، یہ 6 کاربن ڈائی آکسائڈ اور 6 واٹر مالیکیول، اور جی کاربن ڈائی آکسائڈ کہاں کہاں پروڈیوس ہوں گے یہ بھی آج ہم ڈسکس کریں گے۔ تو سب سے پہلے یہ جو گلوکوز کا مالیکیول ہے، ٹھیک، یہ گلوکوز کا مالیکیول سب سے پہلے کنورٹ ہوگا گلائکولائسس سے گزر کر،
दो पाइरूवेट बना लेता था। ग्लूकोज का मॉलिक्यूल ग्लाइकोलाइसिस से गुजर कर क्या बना लेता है? दो पाइरूवेट के मॉलिक्यूल्स। और इस दौरान नेट ऑफ टू एटीपीज, इस दौरान दो एटीपीज भी प्रोड्यूस हो रहे होते हैं। इसके बाद क्या हो जाता है, ये जो पाइरूवेट है, ठीक, ये पाइरूवेट फिर इंटर हो जाता है ये पाइरूवेट इंटर हो जाएगा इस आउटर मेम्ब्रेन से फिर इनर मेम्ब्रेन से, ठीक है। ये पाइरूवेट इंटर हो जाएंगे किसके अंदर? माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर, ठीक है। तो ये दोनों पाइरूवेट इंटर हो गए माइटोकॉन्ड्रिया में। अच्छा स्टूडेंट्स, ये पाइरूवेट, दो पाइरूवेट इंटर हो गए माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर। अब ये जो दो पाइरूवेट है ये इंटर होते हैं ये पाइरूवेट ट्रांसपोर्टर के थ्रू, ठीक है। ये है पाइरूवेट ट्रांसपोर्टर, सही, पाइरूवेट ट्रांसपोर्टर के थ्रू ये दो पाइरूवेट इंटर हो गए। अब इंटर होने के बाद क्या होगा, ये जो दो पाइरूवेट है ये पाइरूवेट डीहाइड्रोजिनेज कॉम्प्लेक्स के थ्रू, एंजाइम है उसका नाम है पाइरूवेट डीहाइड्रोजिनेज कॉम्प्लेक्स, और इस एंजाइम ने, ठीक है, टीपीपी यानी थायमिन पाइरोफॉस्फेट, क्या नाम है इसका, थायमिन पाइरोफॉस्फेट, और इसके बाद एफएडी फ्लेविन एडिनिन डाइन्यूक्लियोटाइड और इसके साथ लिपोलेट, ये इसके कोफैक्टर्स हैं। ये क्या है इसके, ये तीनों कोफैक्टर्स हैं इस पाइरूवेट डीहाइड्रोजिनेज कॉम्प्लेक्स के। तो इस एंजाइम की मदद से पाइरूवेट कन्वर्ट हो जाएगा टू एसिटाइल को एंजाइम ए में। तो स्टूडेंट्स, ये दो जो पाइरूवेट के मॉलिक्यूल हैं ये कन्वर्ट हो जाएंगे दो एसिटाइल को एंजाइम ए में, और इस दौरान यहाँ पर को एंजाइम ए इंटर हो जाएगा जो कि ये वाला है, और इस दौरान एनएडी प्लस एनएडीएच प्लस एच प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ से हाइड्रोजन एसिटाइल को एंजाइम से हाइड्रोजन निकल कर यहाँ एनएडी में चले जाएंगे। अब इसके बाद बाकायदा तौर पर सिट्रिक एसिड साइकिल या क्रेब साइकिल स्टार्ट हो जाएगा। तो ये जो दो एसिटाइल को एंजाइम ए है, ठीक है, हम एक एसिटाइल को एंजाइम ए को डिस्कस करेंगे आसानी की खातिर, वैसे तो दो हैं, एक को डिस्कस करेंगे। तो ये कन्वर्ट हो जाएगा सबसे पहले, ठीक, ये जो एसिटाइल को एंजाइम ए है ये कन्वर्ट हो जाएगा सिट्रेट में, किस में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, सिट्रेट में। ये सिट्रेट में कन्वर्ट हो जाएगा। अब आप देखिए ये दो कार्बन का, ठीक है, इस पर अगर आप गौर करें ये टू कार्बन का कंपाउंड है, और सिट्रेट जो मैंने बनाया है ये सिक्स कार्बन का कंपाउंड है। मैं जरा इसका स्ट्रक्चर ड्रा कर लूं, ये सी डबल ओ माइनस यहां पर होगा, यहां पर होगा, यहां पर होगा, ठीक। तो ये स्टूडेंट्स, तो सिट्रेट आप देखिए ये है सिक्स कार्बन का कंपाउंड, ठीक है, कितने कार्बन के, सिक्स कार्बन, और ये था दो कार्बन का, तो इसमें चार कार्बन एक्स्ट्रा कहां से आ गए, ठीक है। तो ये जो चार कार्बन है ये इसमें आएंगे एक और कंपाउंड से, ठीक है, उस कंपाउंड का नाम है ऑक्सेलो एसीटेट, क्या नाम है उसका, ऑक्सेलो एसीटेट। आप यूं भी समझ सकते, तो ये दो कार्बन है इसको चार कार्बन चाहिए थे, इसने ले लिए किससे, ऑक्सेलो एसीटेट से,
अब मैं ऑक्सेलो एसीटेट का स्ट्रक्चर ड्रा कर लेता हूँ। ये स्ट्रक्चर है ऑक्सेलो एसीटेट का। तो ऑक्सेलो एसीटेट ये 4 कार्बन का कंपाउंड है, ये 4 कार्बन का कंपाउंड और ये 2 कार्बन का कंपाउंड, ये दोनों मिलकर क्या बनाएंगे, सिट्रेट, जो कि 6 कार्बन का कंपाउंड है। इस दौरान इसमें वाटर मॉलिक्यूल भी इंटर हो जाएगा, ठीक, ये वाटर मॉलिक्यूल भी इसमें इंटर हो जाएगा और इस रिएक्शन को कैटलाइज करेगा सिट्रेट साइंथेज एंजाइम। कौन सा एंजाइम? सिट्रेट साइंथेज एंजाइम, और को एंजाइम ए दोबारा निकल जाएगा। देखिए ये जो को एंजाइम है ये आपको नजर नहीं आ रहा, तो ये दोबारा रिमूव हो जाएगा, ठीक। तो इसे आप इसका पहला स्टेप समझ ले, ठीक है। अब हम आते हैं सिट्रेट की तरफ कि सिट्रेट आगे जाकर क्या बनाएगा। मैं पेन का कलर चेंज कर लेता हूं ताकि आपको क्लियरली सारे स्टेप्स समझ में आते रहें। अब ये जो सिट्रेट है ये कन्वर्ट हो जाएगा एक और कंपाउंड में, उसे कहेंगे सिस एकोनिटेट। क्या कहेंगे इसको? सिस एकोनिटेट। और ये जो सिस एकोनिटेट है ये दोबारा से वही 6 कार्बन का ही कंपाउंड होगा। कितने कार्बन का? 6 कार्बन का कंपाउंड होगा। फर्क आपको कहां नजर आ रहा है? देखना इस कंपाउंड में, इस कंपाउंड में, यहां मैं डबल बॉन्ड बना रहा हूं, यहां पर आपको फर्क नजर आ रहा है, ठीक है सर। ये एक एच होगा तो यहां आपको ये 1, ये, ठीक है, डबल बॉन्ड का फर्क आ रहा है, यानी इस जगह में डबल बॉन्ड इंटर हो चुका। तो डबल बॉन्ड इंटर होने पर आप गौर करें, एक हाइड्रोजन यहां से निकला है और एक हाइड्रोजन यहां से निकला है। इट मीन्स कि 2 हाइड्रोजन यहां से रिमूव हो चुके हैं, ठीक है। और वो हाइड्रोजन कहां गए? वो एक वाटर मॉलिक्यूल के साथ निकल कर रिमूव हो गए, ठीक है। यानी ये देखिए ये जो OH है ये, और यहां से एक H, ये वाटर मॉलिक्यूल बन करके रिलीज हो गए और इस रिएक्शन को कैटलाइज करेगा एकोनिटेज एंजाइम। कौन सा एंजाइम? एकोनिटेज। यानी आप कह सकते हैं ये डिहाइड्रेशन का प्रोसेस यहां पर हो गया है, ठीक। अब इसके बाद ये रिवर्स भी हो सकता है क्योंकि ये दोनों दूसरे के एसोमर्स है, ठीक है। तो ये रिएक्शन रिवर्स भी हो सकता है। अब ये सिट्रेट एसिस जो एकोनिटेट है ये नेक्स्ट स्टेप में कन्वर्ट होगा आइसो सिट्रेट में। किस में कन्वर्ट होगा? नेक्स्ट स्टेप में ये आइसो सिट्रेट में कन्वर्ट होगा। मैं इसका डायग्राम बना लूं फिर आपको समझाता हूं ये बना कैसे। ये है आइसो सिट्रेट। क्या है? आइसो सिट्रेट, जो अभी तक 6 कार्बन का ही कंपाउंड है। लेकिन यहां पर फर्क क्या होगा इस दौरान, ठीक है, सिस एकोनिटेट से जब हम इस तरफ आएंगे तो यहां पर एक वाटर का मॉलिक्यूल दोबारा ऐड हो जाएगा, ठीक है। वाटर का मॉलिक्यूल दोबारा क्या होगा? ऐड हो जाएगा। और यहां पर उस वाटर मॉलिक्यूल की वजह से इस कार्बन पर OH लग जाएगा और ये डबल बॉन्ड था ये खत्म हो जाएगा। एक हाइड्रोजन यहां लग गया, OH यहां लग गया, ये बन गया एसोसिट्रेट। ये भी इसका आइसोमर है, ठीक है, सिस एकोनिटेट का आइसोमर है और वही एकोनिटेज एंजाइम ही अभी तक रिएक्शंस के अंदर इन्वॉल्व है। तो ये बन गया आइसो सिट्रेट। इसके बाद मैं कलर चेंज कर लेता हूं, आप इसको स्टेप नंबर 3 समझ लेना। अब इसके बाद ये जो आइसो सिट्रेट था ये कन्वर्ट हो जाएगा आगे चलकर अल्फा कीटो ग्लूटरेट में। किस में कन्वर्ट होगा? अल्फा कीटो ग्लूटरेट में। और अल्फा कीटो ग्लूटरेट का मैं स्ट्रक्चर बनाकर आपको समझाता हूं कि यहाँ क्या चेंजेस आई हैं, सही। अब इस दौरान क्या होगा, आप इस स्ट्रक्चर पर और इस पर अगर गौर करें आपको उन दोनों में फिर यहाँ पर फर्क नजर आ रहा है, ठीक है। ये हाइड्रोजन यहाँ से रिमूव हो चुका है और ये हाइड्रोजन यहाँ से रिमूव हो गया, ठीक। और ये ऑक्सीजन यहाँ डबल बॉन्ड के साथ जुड़ गया। ये दो हाइड्रोजन कहाँ चले गए? तो ये डी हाइड्रोजनेशन हुआ है
ये दोनों हाइड्रोजन NAD+ के साथ चले गए और NADH+H+ बन गए, ठीक है। और इस दौरान जो एंजाइम इन्वॉल्व होगा वो है आइसोसिट्रेट डिहाइड्रोजिनेज। क्या एंजाइम है? आइसोसिट्रेट डिहाइड्रोजिनेज इस रिएक्शन में इन्वॉल्व होगा। और दूसरा फर्क स्टूडेंट्स, अगर आप गौर करें, ये कार्बन डाइऑक्साइड अब आपको नजर नहीं आ रहा, ठीक है। तो इट मींस इस दौरान एक कार्बन डाइऑक्साइड भी रिमूव हुआ है, ठीक, एक कार्बन डाइऑक्साइड भी यहाँ से रिमूव हो चुका। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में ये जो अल्फा कीटो ग्लूटरेट है ये कन्वर्ट हो जाएगा सक्सीनाइल को एंजाइम ए में। किस में कन्वर्ट होगा? सक्सीनाइल को एंजाइम ए में। अब इसका मैं स्ट्रक्चर बना लूं तो इसके स्ट्रक्चर में पहले कार्बन दो वही रहेंगे, ये बीच वाला कार्बन भी वही रहेगा, ये कार्बन भी उसी तरह से रहेगा, अलबत्ता यहाँ इसमें को एंजाइम ए लग जाएगा, ठीक है। ये सिर्फ फर्क आप देख रहे हैं, यहाँ पर इसका यहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड रिमूव होकर ये को एंजाइम ए लग गया, तो इट मीन्स यहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड निकला है, ये वाला कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। तो ये कार्बन डाइऑक्साइड निकल गया और उसकी जगह ये अब ये को एंजाइम ए लग चुका है, ठीक है। और इस दौरान को एंजाइम ए इंटर हुआ है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड की जगह को एंजाइम ए लगा तो इंटर हो चुका। और इस दौरान अगेन एक NAD+ कन्वर्ट हो जाएगा NADH+H+ में, ठीक है। इस दौरान दोबारा एक NADH+H+ कन्वर्ट हो जाएगा, सॉरी NAD कन्वर्ट हो जाएगा NADH+H+ में, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा? ये जो सक्सीनाइल को एंजाइम है, अब मैं कलर इसका चेंज कर लेता हूँ, ठीक है, तो चलिए इसको रेड कर लेते हैं। अब जो सक्सीनाइल को एंजाइम ए है ये कन्वर्ट हो जाएगा सक्सीनेट में। किस में कन्वर्ट होगा? सक्सीनेट में, ठीक। अब सक्सीनेट का स्ट्रक्चर अगर मैं ड्रा करूं, ये है CH2, ये CH2, ये सही, ये सक्सीनेट का स्ट्रक्चर है। तो इस दौरान अब क्या होगा, ये आपको नजर आ रहा है को एंजाइम अब यहाँ मौजूद नहीं है, इट मींस कि को एंजाइम इस स्टेप में रिमूव हो चुका है। और इस दौरान, ठीक है, एक GDP guanosine डाइफॉस्फेट ये कन्वर्ट हो जाएगा ATP में। अब चूंकि हमारे पास इस कंपाउंड में तो कोई फास्फोरस नहीं था, लिहाजा ये इनऑर्गेनिक फास्फोरस लेकर, यानी ये एक्चुअली ये एक तरह, ठीक है, हीट जनरेटेड रिएक्शन है, इसमें एनर्जी प्रोड्यूस होगा जो GDP को ATP के अंदर कन्वर्ट कर देगा। तो इस दौरान ये ATP प्रोड्यूस हुआ और यहाँ पर जो एंजाइम यूज होगा वो सक्सीनाइल को एंजाइम ए, ठीक है, सिंथेटाइज, सक्सीनाइल को एंजाइम ए सिंथेटाइज। इस एंजाइम की मदद से सक्सीनाइल को एंजाइम में कन्वर्ट हो जाएगा सक्सीनेट में। अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में ये जो सक्सीनेट है ये कन्वर्ट हो जाएगा फ्यूमारेट में। किस में कन्वर्ट हो जाएगा? फ्यूमारेट में, ठीक है। और फ्यूमारेट के स्ट्रक्चर में यहाँ डबल बॉन्ड आ जाएगा, ठीक है, और यहाँ पर एच। तो स्टूडेंट्स आप देख सकते हैं कि जो फ्यूमारेट का स्ट्रक्चर है और ये सक्सीनेट का, इसमें सिर्फ एक डबल बॉन्ड का फर्क आया है, तो इट मींस ये दोनों एक दूसरे में कन्वर्ट हो सकते हैं, ठीक है। और इस दौरान एक FAD कन्वर्ट हो जाएगा FADH2 के अंदर, फ्लेविन एडिनिन डाई न्यूक्लियोटाइड के अंदर ये कन्वर्ट हो जाएगा। और यहाँ पर जो एंजाइम यूज होगा वो है सक्सीनेट, ठीक है, सक्सीनेट, वो एंजाइम है सक्सीनेट टी
हाइड्रोजिनेज, क्या नाम होगा एंजाइम का, सक्सीनेट डीहाइड्रोजिनेज, क्योंकि यहां से एक हाइड्रोजन, यहां से एक हाइड्रोजन, यहां से ये दो हाइड्रोजन यहाँ FADH2 के साथ चले गए और यहाँ डबल बॉन्ड बन गया और फ्यूमारेट का कंपाउंड बना। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में ये जो फ्यूमारेट है, नेक्स्ट स्टेप में फ्यूमारेट फ्यूमारेज एंजाइम की मदद से, किसकी मदद से, फ्यूमारेज एंजाइम की मदद से ये कन्वर्ट हो जाएगा मेलिएट में, किसमें कन्वर्ट होगा, मेलिएट में, ठीक है। और मेलिएट के स्ट्रक्चर आप देखें, ये फ्यूमारेट की स्ट्रक्चर ही की तरह है, सिर्फ इसमें, ठीक है, ये यहाँ पर ओ एच इंटर हुआ है, इस कार्बन में ओ एच। अब ये जो ओ एच है और ये एच, ये कहाँ से आया, यहाँ पर एक वाटर मॉलिक्यूल ऐड होगा, हाइड्रेशन प्रोसेस होगा, ठीक है। तो एक वाटर का मॉलिक्यूल ऐड होगा, इस वाटर की मॉलिक्यूल के ऐड होने से, ठीक है, यहाँ पर एक ऑक्सीजन लग जाएगा और एक हाइड्रोजन यहाँ लग जाएगा, एक हाइड्रोजन यहाँ लग जाएगा, तो ये बन जाएगा मेलिएट। अब इसके बाद मेलिएट कन्वर्ट हो जाएगा ऑक्सेलो एसीटेट में, किसमें कन्वर्ट होगा, ऑक्सेलो एसीटेट में, और इस दौरान दोबारा एक एन ए डी प्लस कन्वर्ट हो जाएगा एन ए डी एच प्लस एच प्लस के अंदर, ठीक। और यहाँ जो एंजाइम यूज होगा वो है मेलिएट डीहाइड्रोजिनेज, ठीक है, क्या एंजाइम है, मेलिएट डीहाइड्रोजिनेज एंजाइम, ठीक। अब ये आप देख लें स्टूडेंट्स, इसमें आपको जो फर्क नजर आ रहा है, यहाँ पर दोबारा हाइड्रोजन रिमूव हुए हैं, ठीक है, ये नीचे आप देख ले, यहाँ इधर और इधर कोई आपको फर्क नजर नहीं आ रहा, यहाँ से एक हाइड्रोजन रिमूव हो चुका और यहाँ से एक हाइड्रोजन रिमूव हो चुका जो एनएडी के साथ चले गए। ये था स्टूडेंट्स क्रेब साइकिल, जो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर ही हो रहा होता है, ठीक है। तो ये क्रेब साइकिल जो मैंने डिस्कस किया, उसमें एसिटाइल कोएंजाइम आए थे ग्लाइकोलाइसिस से, तो ये एसिटाइल कोएंजाइम ए बीटा ऑक्सीडेशन से भी आ सकते हैं और प्रोटीन मेटाबॉलिज्म में डी अमाइनेशन से भी आ सकते हैं। अब इस दौरान स्टूडेंट्स, चूंकि हमने एक पायरुवेट को डिस्कस किया और ये दो पायरुवेट के मॉलिक्यूल देते हैं, अब अगर आप इधर गौर करें इस एक पायरुवेट के मॉलिक्यूल की, यानी क्रेब साइकिल में जाने के बाद हमारे पास एन ए डी एच प्लस एच प्लस कितने प्रोड्यूस हुए, हम जरा इनको देखते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर ये एक एन ए डी, ये आपको नजर आ रहा होगा, एक ये यहाँ पर प्रोड्यूस हुआ, एक एन ए डी एच प्लस यहाँ पर प्रोड्यूस हुआ और उसके बाद एक यहाँ पर प्रोड्यूस हुआ, सही। और इसके अलावा एक एफ ए डी एच टू प्रोड्यूस हुआ इस रिएक्शन में और एक ए टी पी भी यहाँ पर प्रोड्यूस हुआ था, ठीक है, कहाँ पर था ये, सही। तो मैं यहाँ इनको लिख लेता हूँ, सही, कि इस रिएक्शन में टोटल तीन एन ए डी एच प्लस प्रोड्यूस हुए, सही, और इस दौरान एक एफ ए डी एच टू प्रोड्यूस हुआ, सही, और इस दौरान एक ए टी पी भी प्रोड्यूस हुआ, ये इस एक इसकी मैं बात कर रहा हूँ, सही, इस पूरे रिएक्शन में ये वन ये टू ये थ्री, तीन इसमें एन ए डी एच प्लस एच प्लस प्रोड्यूस हुए और एक इसमें एफ ए डी एच टू प्रोड्यूस हुआ और एक इसमें एन ए टी पी प्रोड्यूस हुआ, सही। और स्टूडेंट्स आपको पता है कि ये जो एन ए डी एच प्लस एच प्लस है, ये तीन एन ए डी एच प्लस एच प्लस ये नाइन ए टी पी प्रोड्यूस कर सकते हैं और एक एफ ए डी एच टू ये टू ए टी पी प्रोड्यूस कर सकता है, ये मैं इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन की बात कर रहा हूँ, वहां जाकर ये, ठीक है, और ये एक ए टी पी हुआ, सही। तो ये टोटल मिल करके 12 ए टी पी इस वक्त हमें यहाँ मिल रहे हैं, यानी ये एक एसिटाइल कोएंजाइम है, जब यहाँ से यहाँ तक आ जाए तो इसमें हमें 12 ATPs, नेट जो 12 ATPs मिल रहे होते हैं।
तो स्टूडेंट्स यहाँ पर मैं इस लेक्चर को वाइंड अप कर देता हूँ और उम्मीद करता हूँ आपको लेक्चर समझ में आ गया होगा। और आप लोगों से ये रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इन लेक्चर्स को शेयर भी ज़रूर कर लिया करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। मैं काफ़ी मेहनत करके मैं टॉपिक्स तैयार करता हूँ और एक टॉपिक तैयार करने में मुझे कुछ 3-4 घंटे लग जाते हैं, जब तक उसकी वीडियो बना लूँ शायद इससे भी ज़्यादा टाइम लग जाता होगा। तो सिर्फ इसलिए कर रहा हूँ ताकि मेरे पास जो नॉलेज है मैं उसे आसान अल्फाज में आप तक पहुंचा सकूं। इसलिए स्टूडेंट्स आप इस चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ फेसबुक पर शेयर करें। और इसके अलावा प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में अपनी आरा ज़रूर बता दिया करें कि आपको अच्छा लगा और क्या चीज़ अच्छा लगा, क्या चीज़ अच्छा नहीं लगा, तो प्लीज़ ये आप मुझे ज़रूर बता दिया करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।